Lieutenant Colonel VP Singh, you just think that just sharing in his light is adding a little extra spark to your life. You know that the man has inspired millions and has been doing so. We'll have drawn those from his life experiences and to know those stories. You could spend a lifetime listening to them. Dr. Colonel Virendra Prasad Singh. He is presently the Professor of Medicine at the Bharati Vidyapeeth Medical College, Pune. Also formerly the Pro Vice Chancellor at the Sumandeep Vidyapeeth, deemed to be University of Vadodara. And formerly the Professor of Medicine at Armed Forces Medical College, Pune. Dr. Colonel VP Singh is a multifaceted personality, as I'm sure by now we all know. He's a physician, a poet, a public speaker, all rolled into one. After his MD in medicine, he joined the Indian Army for 30 years in various capacities and was awarded several times for his distinguished service. Besides serving in forward locations and different military hospitals, he also served a 3-year deputation to Botswana, South Africa, and was a part of the United Nations peacekeeping forces in Mozambique. At the time of his premature retirement from the army, he was the professor of medicine at the prestigious Armed Forces Medical College in Pune. Besides being an astute physician and a distinguished teacher, Dr. Singh is an acclaimed speaker and a Hindi poet of national repute. He regularly speaks on a variety of subjects encompassing psychology, philosophy, religion, spirituality, soft skills, and contemporary national and international issues. His lectures on communication skills, time management, stress management, personality development, and positive attitude have been very well received at various cultural, social, and academic institutions all over the country. He's been associated with Hindi literature in various capacities for the last 20 years. And besides having traveled widely and being published all over the world, he has earned a distinction for the recitation of his poems with nationalistic and patriotic fervor. He's taken part in innumerable Kavi Sammelans and Musairas with all the distinguished poets in the country. He has been residing from the Red Fort in New Delhi for a better part of 12 years during the National Kavi Sammelan on the eve of Republic Day. He has presented his poems on almost every national television channel. His most famous solo presentation is Ek Sham Shahido Ke Naam, Zara Yaad Karo Kurbani. In this poem, he narrates the story of a soldier from the day he wears his uniform to the day he's martyred through poetry and patriotic songs. The poem also highlights the state of our nation today through the eyes of a proud and concerned citizen. This poem has been presented right from the Rashtrapati Bhavan to the actively serving soldiers on the border on various occasions. It has been presented at several Rajbhavans in front of various chief ministers, defense chiefs, defense and civil dignitaries, in universities, teaching, social and cultural organizations with tremendous success. Amongst his publications, some of his collections of poems are Boond Boond Ki Pyaas, which is a collaboration of love and philosophical poems with a foreword by Padma Bhushan Gopaldas Neeraj. Raktanjali, which is a collection of poems with the Kargil conflict as the background. It was released by the then Prime Minister of India, Shri Atal Bihari Vajpayee Ji, on the 26th July of 2001, on the occasion of the first Kargil Vijay Diwas. Thank you. I was hoping for applause at this time. This book since then has become famous as a poetic recreation of a soldier's life in peace and war. Another such collection is Shabd Shakti Ko Bachana Hai, which is a collection of poems with other famous poets, just like him. Some of his more famous poetries are Andhero Ke Paar, which is a collection of ghazals, Shabd Yatra, which is a collection of poems, and I'm eagerly waiting for them to be published. He's awarded, I'm going to try and get this right, he's awarded the Sahitya Sammelan Samam by Hindi Academy Prayag, the Nirala Saman by Bharati Parishad Unnao, the Sahitya Saman during the 125th year of the UP Assembly, and the Rashtra Cheta Brajendra Avasthi Samman in Badayun. Did I get that right? Okay. Amongst the hundreds, and since I'm running out of time, I'm going to list out a few of his achievements as well. He's recorded the Guru Aarti, a collection of songs dedicated to all gurus, recorded and released by Sanskar Channel. He's been imparting training to the corporate teachers and students of profession colleges all over the country on various topics of interest, like soft skills, communication skills, personality development, time management, stress management, and emotional quotient, like I'd mentioned before. On a side note, of course, he's a poet, he's a patriot, he's an idealist, a loving husband and father, and I have this on good authority from his family. And according to my family, his hugs are like
warm donuts, apparently. You're always looking forward to the next bite, but you're always sad when they're over. So without further ado, please put your hands together and help me welcome the man himself, Dr. Colonel B.P. Singh. में आईन की किताब संविधान को लेकर कहता है कि हिंदू हूं, सिख, ईसाई हूं, मुसलमान हूं मैं. हिंदू हूं, सिख, ईसाई हूं, मुसलमान हूं मैं. ये सारे लोग मेरे हैं कि हिंदुस्तान हूं मैं. ये तालियां कुछ ऐसी उठनी चाहिए कि वहां वहां तक पहुंचे जहां जहां तक सियासत दो कौमों के बीच में कोई एक दरार खड़ी करना चाहती है. और कहना चाहता हूं कि हिंदू हूं, सिख, ईसाई हूं, मुसलमान हूं मैं. ये सारे लोग मेरे हैं कि हिंदुस्तान हूं मैं. तुम मेरी नींव तो ना इस तरह कमजोर करो. तुम्हारे पुरखों का जोड़ा हुआ मकान हूं मैं. ये हिंदू और मुस्लिम की छिड़ी कैसी लड़ाई है. ये हिंदू और मुस्लिम की छिड़ी कैसी लड़ाई है. ये झगड़े खत्म करने में ही हम सबकी भलाई है. मैं एक सेना का व्यक्ति हूं. हिंदू, मुसलमान, सिख, ईसाई, हम सब एक साथ मिलकर सरहद पर अपना खून बहाते हैं, तब ये देश सबके लिए आजाद रहता है. और इसलिए कहना चाहता हूं, ये हिंदू और मुस्लिम की छिड़ी कैसी लड़ाई है. ये झगड़े खत्म करने में ही हम सबकी भलाई है. नहीं मिलकर बुझाएंगे तो जलना तय है हम सबका. भला क्या फर्क पड़ता आग ये किसने लगाई है. नहीं मिलकर बुझाएंगे तो मिलना तय है हम सबका. भला क्या फर्क पड़ता आग ये किसने लगाई है. कई सदियों के किस्से हैं अदावत के, सियासत के, मगर लोगों ने मिलकर प्यार की शम्मा जलाई है. यहां गलियों, मोहल्लों और कस्बों में मोहब्बत से सजाई ईद की रस्में यहीं होली मनाई है. कोई हिंदू किसी दरगाह पर चादर चढ़ाता है. कोई हिंदू किसी दरगाह पर चादर चढ़ाता है. कहीं पे आरती की धुन किसी मुस्लिम ने गाई है. कहीं पे आरती की धुन किसली मुस्लिम ने गाई है. जो उठते स्वर अजानों के गले मिलते भजन के सुर. जो उठते स्वर अजानों के गले मिलते भजन के सुर. यही साझी विरासत है, यही अपनी कमाई है. यही साझी विरासत है, यही अपनी कमाई है. और हमारे बीच जो उठती हुई दीवार दिखती है, इसे खुदगर्ज लोगों की सियासत ने बनाई है. हमारे बीच जो उठती हुई दीवार दिखती है, इसे खुदगर्ज लोगों की सियासत ने बनाई है. ये हिंदुस्तान है, मजहब यहां मिलजुल के रहते हैं. ये हिंदुस्तान है, मजहब यहां मिलजुल के रहते हैं. ये तुलसी की है चौपाई, ये खुसरो की रुबाई है. ये हिंदू और मुस्लिम की छिड़ी कैसी लड़ाई है. ये झगड़े खत्म करने में ही हम सबकी भलाई है. आइए मेरे साथ एक बार कहिए, हिंदुस्तान जिंदाबाद. और यहां से हम शुरुआत करते हैं. बेशक हम वंदे मातरम कहें, बेशक हम तस्लिमात माँ कहें, बेशक हम माँ सलाम कहें, हम अपना सर इस जमी के सामने झुकाते हैं जिस जमी पर हम जन्म लेते हैं, बड़े होते हैं, और जो जमी अंत में अपने अपने आगोश में ले लेती है. आइए उस जमी के नाम हम शुरू करते हैं, माँ तुझे सलाम. पीछे के लोग जो खड़े हैं, आप भी शामिल हों इसमें. ये एक पर्व है, एक त्योहार है, एक उत्सव है, एक महोत्सव है. सब इसमें शामिल हों.
और जब हम इस त्यौहार को मनाने के लिए यहाँ खड़े हैं, सबसे पहले हम अपनी श्रद्धा के फूल अकीदत उनको पेश करते हैं जिन्होंने इस वतन के लिए अपना सब कुछ न्योछावर कर दिया। मैं खुद 30 सालों तक इस देश की हिफाजत में रहा हूं, और इसलिए सबसे पहले मैं कहना चाहता हूं कि मैं भारत का एक सिपाही, और मेरी तरह आप भी कहीं ना कहीं जहां भी एक सिपाही हैं हिंदुस्तान के। ये तालियां भी कुछ कम हैं। मैं भारत का एक सिपाही, इतना बस मेरा परिचय है, जान हथेली पर रखता हूं, मुझको नहीं किसी का भय है, जहां जहां तक उड़े तिरंगा वहां वहां तक घर मेरा है, और जब तक ये झंडा ऊंचा है तब तक ऊंचा सर मेरा है। थोड़ा उठाइए झंडे को ऊपर, उठाइए सब लोग झंडे को ऊपर। जब तक ये झंडा ऊंचा है तब तक ऊंचा सर मेरा है, देह मिट्टी की, मेरा मस्तिष्क इस परिवेश का है, धमनियों में दौड़ता फिरता हुआ यह रक्त मेरे देश का है, बंधनों के मोह सारे आज पीछे छोड़ आया, हर घड़ी संकल्प की है, हर कदम आदेश का है, और क्या मिला हमने कभी सोचा नहीं, देश को अपना लहू हमने दिया। कौन हाथ उठाकर मांगता है साहब? मांगते तो केवल एक ऊपर वाले से हैं। क्या मिला हमने कभी सोचा नहीं, देश को अपना लहू हमने दिया। लोग जीते हैं डरे सहमे हुए, मौत से आंखें मिला हमने जिया, गणित में विश्वास हम करते नहीं, काम पूरे जोश से हमने किया, और लोग अमृत जांच कर पीते यहां, जहर तक हमने बिना पूछे पिया। क्या मिला हमने कभी सोचा नहीं, क्योंकि मुश्किलों की राह पर चलना हमारा धर्म है। इस देश में मजहब के नाम पर दंगे हो जाते हैं साहब। हम फौज के लोग मानते हैं कि सबसे पहला मजहब मुल्क, ये वर्दी। मुश्किलों की राह पर चलना हमारा धर्म है, आंधियों की गोद में पलना हमारा धर्म है, धूप के टुकड़े नहीं हम मांगते हैं भीख में, हर अंधेरी रात में जलना हमारा धर्म है। गुरु ग्रंथ गीता बाइबल की ली कसम कुरान की। फौज में ऐसा कभी नहीं होता है कि हम एक दूसरे के दुख दर्द में शामिल ना हो, तीज त्योहार में शामिल ना हो। गुरु ग्रंथ गीता बाइबल की ली कसम कुरान की, साथ ही सबने उठाई शपथ हिंदुस्तान की, और देश की उन सरहदों पर हम इबादत में खड़े, रक्त का अपना चढ़ावा आरती बलिदान की। क्या मिला हमने कभी सोचा नहीं, और इसलिए उन सैनिकों को याद करते हुए जो सरहद पर तो गए लेकिन कभी वापस नहीं आए, जो पर्व त्योहारों में अपने घरों में नहीं रहे, आइए सबसे पहले उन्हें याद करते हुए हम ये गीत पेश करते हैं, ए मेरे वतन के लोगों जरा आंख में भर लो पानी। तो ये जो सैनिक शहीद होता है वो न हिंदू होता है, न मुसलमान होता है, न सिख होता है, न ईसाई होता है, वो केवल एक हिंदुस्तानी होता है। और इसलिए मुझे ये कुछ पंक्तियाँ याद आती हैं हिंदुस्तान के एक बहुत बड़े कवि शायर उदय प्रताप सिंह जी की। वो कहते हैं, न तेरा है न मेरा है ये हिंदुस्तान सबका है, न तेरा है न मेरा है ये हिंदुस्तान सबका है, नहीं समझी गई ये बात तो नुकसान सबका है। न तेरा है न मेरा है ये हिंदुस्तान सबका है, नहीं समझी गई ये बात तो नुकसान सबका है, जो इसमें मिल गई नदियां वो दिखलाई नहीं देती, महासागर बनाने में मगर एहसान सबका है। किसका एहसान है? मैं आपके सामने एक हिंदुस्तान की एक तस्वीर रखता हूं। किसने बनाया है हिंदुस्तान को? वो नाम जो ना हिंदू है ना मुसलमान है, वो नाम जो केवल हिंदुस्तान है। और जरूरी है कि हम सब
ऐसे नाम बने, जुड़िएगा इन नामों के साथ। मैं देखना चाहता हूं आप हिंदुस्तान को कितना समझते हैं, कितना लंबा इतिहास है ये, सारे देशों में खास है ये, गंगा जमुना की धारा है, ऐसा ये देश हमारा है। ये देश राम का कान्हा का, ये देश शिवा का राणा का, नानक अशोक ये वहां वीर, विक्रमादित्य सम्राट धीर, ये बुद्ध आदि शंकर का है, ये चंद्रगुप्त अकबर का है, बहादुर शाह जफर का है, आजाद चंद्रशेखर का है, ये पृथ्वीराज चौहान का है, सैनिक का है, सुल्तान का है, ऊधम बिस्मिल की ज्वाला है, ये तो सुभाष मतवाला है, ये ही झांसी की रानी है, ये भगत सिंह बलिदानी है, अब्दुल हमीद अशफाकुला छागला ये हिदायतुल्ला, एक जिंदा इनकलाब है ये, अब्दुल कलाम का ख्वाब है ये, एक जिंदा इनकलाब है ये, अब्दुल कलाम का ख्वाब है ये। ये देश रफी के गानों का, ये देश लता की तानों का। हिंदुओं के मंदिर में सुबह 10 ऐसे भजन बजते हैं जिनमें से करीब 8 शकील बदायूनी ने लिखे और 9 की मौसीकी पर मोहम्मद रफी ने गाया। ये देश रफी के गानों का, ये देश लता के तानों का, जाकिर हुसैन के थापों का, डागर के ध्रुपद अलापों का, ये रविशंकर का है सितार, बिरजू के कत्थक का श्रृंगार, ये अमजद खां का है सरोद, अलाउद्दीन का राग बोध, ये भीमसेन जोशी का स्वर, ये भतखंडे ये पौलुष्कर, बांसुरी बजाता रसिया है, ये हरिप्रसाद चौरसिया है। किसका है ये देश? कौन कह सकता है ये मेरा देश है? ये देश रफी के गानों का, ये देश लता के तानों का, जाकिर हुसैन के थापों का, डागर के ध्रुपद अलापों का, ये रविशंकर का है सितार, विरजू के कत्थक का श्रृंगार, ये अमजद खां का है सरोद, अलाउद्दीन का राग बोध, ये भीमसेन जोशी का स्वर, ये भतखंडे ये पौलुष्कर, बांसुरी बजाता रसिया है, ये हरिप्रसाद चौरसिया है, शिव शर्मा का संतूर है ये, रस रंगों से भरपूर है ये, बिस्मिल्ला की शहनाई है, मीठी धुन की पुरवाई है, राशिद खां की आवाज है ये, सुल्तान खान जसराज है ये, अमीर फयाज राजन साजन, ये सब हैं इस धरती के धन, क्लासिक गायकी की जा है, ये बड़े गुलाम अली खां है, दुनिया को सरगम की है देन, ये बैजू बाबरा तानसेन, नौशाद अली का गीत है ये, बेगम अख्तर जगजीत है ये, बेगम अख्तर जगजीत है ये, ये तुलसी है ये कालिदास, ये गीतों गजलों की मिठास, जायसी रहीम जयदेव सूर, खुसरो फरीद बुल्ले कबीर, हरियौध निराला पंथ है ये, मजरूह मीर दुष्यंत है ये महादेवी बच्चन दिनकर, ये जौक मजाज बशीर जिगर, ये नूर निदा नीरज बेकल, हिंदी उर्दू की धार प्रबल, साहिर शकील कैफी खुमार, ये है फिराक ये शहर यार, मीरा नजीर रस खान है ये, विद्यापति कवि का गान है ये है गालिब की शोक गजल, ये है इतराता ताजमहल, ये लाल किला ये कुतुब मीनार, कोणार्क अजंता की पुकार, बेखौफ रूहानी मस्ती है, निजामुद्दीन है चिश्ती है, भाईचारा आनंद है ये, और निर्भीक विवेकानंद है ये, भाईचारा आनंद है ये, निर्भीक विवेकानंद है ये कपिल सचिन ये गावस्कर, मंसूर बेग इरफान अजहर, सायना अभिनव राठौर है ये, उषा मिल्खा की दौड़ है ये, इकबाल जफर के डी बाबू, ये ध्यानचंद का है जादू, ये मीना है मधुबाला है, नरगिस बैजंती माला है, नूतन है और वहीदा है, हेमा माधुरी फरीदा है,
नसूरुद्दीन और राज है ये, राजेश ओम महिपाल है ये, महमूद कन्हैया लाल है ये, अमिताभ और सलमान है ये, आमिर है शाहरुख खान है ये, इरफान ऋतिक रणवीर है ये, सफदर हबीब तनवीर है ये सत्यजीत आसिफ कमाल, ये बिमल रॉय है बेमिसाल, फन की बहती रसधार है ये, यूसुफ है दिलीप कुमार है ये, यूसुफ है दिलीप कुमार है ये, शैलेंद्र हसन गुलजार है ये, हसरत है जानिसार है ये, खयाम रबी एस डी बर्मन, लक्ष्मी प्यारे रहमान मदन, मन्ना मुकेश किशोर तलक, दिलराज सुरैया गीता दत्त, शमशाद मुबारक बेगम है, पंकज सहगल की सरगम है, ये गीतों की लंबी कतार, ये नगमों की मीठी फुहार, सूफी संतों की भाषा है, संबंधों की परिभाषा है, गांधी का अमर विचार है ये, टैगोर तिलक का प्यार है ये, लोहिया पटेल ये जयप्रकाश, नेहरू के सपनों का आकाश, ये लाल बहादुर की उड़ान, ये जय जवान ये जय किसान, ये इंदिरा है गुलजारी है, ये पंडित अटल बिहारी है, ये भगवा और हरा भी है, रंगों से भरा भरा भी है, ये भजन नाथ कव्वाली है, ये ईद और दिवाली है, रोजा कलमा रमजान है ये, गीता है और कुरान है ये, कर्तव्य वफा ईमान है ये, और दोनों का हिंदुस्तान है ये, हम सबका हिंदुस्तान है ये, दोनों का हिंदुस्तान है ये। अगर हम सबका हिंदुस्तान है तो ये लड़ाइयां क्यों? खासकर इस मंच से मैं ये मानता हूं कि हम जब ऐसी जगह पर खड़े होते हैं तो हमारा काम होना चाहिए पुल बनाना, दीवारें खड़ी करना हमारा काम नहीं है, पुल बनाना हमारा काम है। और इसलिए इस मंच से एक सेना का व्यक्ति होकर मैं अपने मुसलमान भाइयों से कहना चाहता हूं कि ये तुम्हें किसने कहा तुम वतन की जान नहीं, ये तुम्हें किसने कहा तुम वतन की जान नहीं, बिना तुम्हारे मुकम्मल ये हिंदुस्तान नहीं। ये तुम्हें किसने कहा तुम वतन की जान नहीं, बिना तुम्हारे मुकम्मल ये हिंदुस्तान नहीं, कोई तुम्ही से वफा के सवाल क्यों पूछे, वतन परस्ती तो जज्बा है इम्तहान नहीं। और तुम्हारा हक है, तुम्हारी भी हिस्सेदारी है, ये भारतवर्ष तुम्हारी भी जिम्मेदारी है, तुम्हारा हक है तुम्हारी भी हिस्सेदारी है, ये भारतवर्ष तुम्हारी भी जिम्मेदारी है, इसकी मिट्टी में लहू है तुम्हारे पुरखों का, इसकी खुशबू पे लिखी दास्तां तुम्हारी है, ये तुम्हें किसने कहा तुम वतन की जान नहीं। और इसलिए ये महसूस करते हुए आई हम सब कहें दिल दिया है जहां भी देंगे आए वतन तेरे लिए। जब सीमा पर खड़ा होता है, मैं बार बार आपको सैनिक के बारे में इसलिए बताना चाहता हूं क्योंकि अगर आपको हिंदुस्तान देखना है तो एक सैनिक को देखिएगा, वो किसी मजहब का नहीं होता, किसी धर्म का नहीं होता, किसी विचार का नहीं होता, उस एक विचार होता है मुल्क देश, उसके आगे कुछ नहीं। जब वो सरहद पर बैठा होता है और घर से चिट्ठियां आती है वापस आओ, मैं कश्मीर में 2.5-3 साल तक मैंने नौकरी की है, बहुत शाम ढले रोशनी होती है उसके बाद सब कुछ अंधेरा हो जाता है, 6-6 महीनों तक चिट्ठियां नहीं आती, वहां बैठकर जब अपने घर वालों की चिट्ठी पाता है और घर वाले कहते हैं वापस आओ, और जब नहीं आ सकता तो क्या लिखता है वो, और ये चिट्ठी ये कोई कविता नहीं है, ये एक सैनिक की चिट्ठी है जो मैंने देखी है। उसने अपनी पत्नी को लिखा कि सोच रहा हूं मीत तुम्हें क्या बात लिखूं, लंबे दिन या अपनी सूनी रात लिखूं। उसके दर्द से जुड़िएगा, आप में से बहुत से लोग ऐसे होंगे जिनके परिवार के लोग शायद सरहद पर हों, शायद ऐसे भी लोग होंगे जिनके घर के लोग शहीद हुए हों, याद कीजिएगा उनको जो महीनों घर वापस नहीं आ पाते हैं, वहां से लिखते हैं
सोच रहा हूं मीत तुम्हें क्या बात लिखूं, लंबे दिन या अपनी सूनी रात लिखूं। आंखों के आगे फैली हैं सीमाएं, गंध लिए बारूद पड़ी है पांव में, तैर रही खामोश फजा में कुछ चीखें, लगता है फिर खून बहा है गांवों में। रह रह कर अंगार उगलती बंदूकें, आग लगी है केसर की हर क्यारी में, दूर दूर तक फसल उगी है नफरत की, हर सपना है मरने की तैयारी में। बर्बादी की ये तो कुछ तस्वीरें हैं, किन शब्दों में ये बिगड़े हालात लिखूं, सोच रहा हूं मीत तुम्हें क्या बात लिखूं। आज जवानी इंद्रधनुष कैसे देखे, मैं चाहता हूं कि घर आऊं, तुम्हें साथ लेकर चलूं, तुम्हें इंद्रधनुष दिखाऊं, तुम्हारे साथ बारिश में भींगूं, लेकिन आऊं कैसे। आज जवानी इंद्रधनुष कैसे देखे, घाटी में संकट के बादल छाए हैं, कुछ वहशी कुछ मानवता के हत्यारे छिप छिप कर आतंक मचाने आए हैं, सिसक रही है सदियों की रिश्तेदारी, खून बह रहा है आंगन चौबारों में, पुरखों का अपमान हो रहा सड़कों पर, लोग मर रहे हैं खेतों बाजारों में, सूनी सूनी आंखों में जो दिखते हैं, कैसे तुमको वो जख्मी जज्बात लिखूं, सोच रहा हूं मीत तुम्हें क्या बात लिखूं। अभी अभी कुछ शांत पड़ी गोलीबारी, ऐसे में यह पत्र तुम्हारा आया है, कितनी धड़कन कितने आंसू साथ लिए, कोमल संबंधों की खुशबू लाया है, माँ की थपकी बाबा के आशीष कई, इसमें अपने बच्चों की किलकारी है, और वे घड़ियां जो राह देखते बीत गईं, इसमें उनकी मजबूरी लाचारी है, आंसू की बातें हैं आंसू पढ़ते हैं, आंखों को क्या आंखों की बरसात लिखूं, सोच रहा हूं मीत तुम्हें क्या बात लिखूं। और आखिर में लिखता है कि वापस आकर काम बहुत से करने हैं, रिश्तों का भी फर्ज निभाना बाकी है, घर में बूढ़े माँ हैं, बूढ़ी माँ बैठी है, बाबा बैठे हैं, बीबी है, बच्चे हैं, सबके लिए काम करना है, लेकिन वापस कैसे आऊं। और तब कहता है वो कि वापस आकर काम बहुत से करने हैं, रिश्तों का भी फर्ज निभाना बाकी है, पर उससे भी बढ़कर अपने जीवन में इस माटी का कर्ज चुकाना बाकी है। इस माटी का जो कर्ज है ना, ये बहुत भारी होता है, और हर सैनिक इस कर्ज को चुकाता है, और हर नागरिक को इस कर्ज को चुकाना चाहिए। वापस आकर काम बहुत से करने हैं, रिश्तों का भी फर्ज निभाना बाकी है, पर उससे भी पहले हमको इस माटी का कर्ज चुकाना बाकी है। और सोचो सब अपनी खुशियों की सोचेंगे तो भारत की पीड़ा कौन मिटाएगा, और सब बैठेंगे घर की चार दीवारी में तो सरहद पे मस्तक कौन चढ़ाएगा। सब बैठेंगे घर की चार दीवारी में तो सरहद पे मस्तक कौन चढ़ाएगा, शिकन पड़ी है आज वतन के माथे पर, ऐसे में क्या सपनों की बारात लिखूं, सोच रहा हूं मीत तुम्हें क्या बात लिखूं, लंबे दिन या अपनी सूनी रात लिखूं। और तब जब घर से चिट्ठी आती है, हर सैनिक ये गा उठता है, संदेशे आते हैं। होता है कि इस दुनिया में एक अजीब सी हालत होती है, एक इंसान दूसरे इंसान के बिना रह नहीं सकता, लेकिन वो दूसरा इंसान उसकी सबसे बड़ी परेशानी भी होता है। अकेला कुछ नहीं कर सकता इंसान, मोहब्बत करनी हो तो दूसरा इंसान चाहिए, अदावत करनी हो एक इंसान चाहिए, दोस्ती करनी हो, जंग करनी हो, तो क्या ये अजीब सी हालत क्यों है? आइए इस पर एक बात आपके सामने रखता हूं, जुड़िएगा इस बात के साथ, ठेका बजाइएगा। आदमी के सांचे में ही आदमी है ढलता, आदमी के साये में ही आदमी है पलता, आदमी के बिना नहीं आदमी का चलता, देखो पर आदमी को आदमी है चलता। आप लोग इसी धुन में ताली बजाएं, सब लोग इसी धुन में।
आदमी के सांचे में ही आदमी है ढलता, आदमी के साये में ही आदमी है पलता, आदमी के बिना नहीं आदमी का चलता। देखो पर आदमी को आदमी है चलता, सुबह हो या शाम हो चाहे कोई धाम हो, आदमी के बिना नहीं आदमी का काम हो, मौत हो या मेला हो कभी ना अकेला हो, विरह की रात हो खुशियों की बेला हो, शादी हो सगाई हो गूंजी शहनाई हो, किसी की विदाई हो शोक हो रुलाई हो, चाहे हाथा पाई हो चाहे भर पाई हो, चाहे रुसवाई हो या कि भर पाई हो, चोर हो सिपाही हो दोनों की गवाही हो, किसी की रिहाई हो किसी की तबाही हो, छोटा बड़ा नेता हो हारा हो विजेता हो, कहीं कमदारी हो कोई अभिनेता हो, पंडित हो या शेख हो साधु या दिल फेंक हो, नीच हो या नेक हो चाहे कोई ठेक हो, मालिक हो मजदूर हो तगड़ा हो मजबूर हो, माधो हो मलकीत हो माइकल हो मंसूर हो, पिकनिक हो शमशान हो खेल का मैदान हो, खेत खलिहान हो दफ्तर हो सुनसान हो, बूफे हो या ब्राई हो पंगत की लंबाई हो, पीर का चढ़ावा हो मंदिर की मिठाई हो, होटल वाली ठाट हो ढाबे वाली खाट हो, नामी हलवाई हो गली वाली चाट हो, पूजा हो त्योहार हो रोज का व्यवहार हो, धंधे का बाजार हो डॉक्टर हो बीमार हो, रोजा अफतारी हो ईद की तैयारी हो, महफिलों की बारी हो या कि महामारी हो, लोहड़ी की उमंग हो होली वाला रंग हो, दीपों की कतार हो सावन हो पतंग हो, घरों अमराई हो लूहो पुरवाई हो, छत की चारपाई हो या ठंड की रजाई हो, आंख की मिलाई हो आंख से लड़ाई हो, आंख भर आई हो या आंख शर्म आई हो, बचपन हो जवानी हो जज्बों की रवानी हो, दिल में खींचा तानी हो प्रेम की कहानी हो, आंसुओं की धार हो प्रीत का श्रृंगार हो, चाहे कहीं बैर हो चाहे कहीं प्यार हो, बंधनों का रीत हो हाय हो या जीत हो, भय हो या प्रीत हो दादी हो या नहीं, आना हो या जाना हो बैठना बिठाना हो, खाना हो खिलाना हो पीना हो पिलाना हो, नाचना नचाना हो गाना हो गवाना हो, किसी को हंसाना हो किसी को रुलाना हो, किसी को चिढ़ाना हो या कि गुदगुदाना हो, कोई भी फसाना हो बस आदमी बहाना हो। और आदमी के साथ यहां कितना झमेला है, आदमी के बिना मगर आदमी अकेला है, आदमी के बिना मगर आदमी अकेला है। हम सब अकेले रहते हुए थक जाएंगे, आइए सब साथ मिलकर रहें और सब ये मिलकर कहें कि ये दुनिया एक दुल्हन दुल्हन तू माथे की बिंदिया ये मेरा। अंतिम मुहिम तक आप हमारे साथ रहिएगा, सब कुछ जानते हुए भी हमारी ताकत को समझते हुए भी हमारे पड़ोसी बात मानते नहीं हैं। मैं तो अक्सर जब भी सरहद पर जाता हूँ खड़े होकर कहता हूँ वहाँ पर, कर्जों में डूब करके करो लाख दिखावा लेकिन कभी भी कर्ज में इज्जत नहीं मिलती। अभी खान साहब दुनिया भर में घूमकर कर्ज ले रहे थे, एटम बॉम्ब हिंदुस्तान पर डाल देंगे कह रहे थे। मैं उनसे कहना चाहता हूँ इसको ठीक करो यार, मैं उनसे कहना चाहता हूँ कि हिंदुस्तान का हर व्यक्ति हर जात धर्म का व्यक्ति एक साथ खड़ा है जहाँ इस मुल्क की बात आती है। और इसलिए कहता हूँ कि कर्जों में डूब करके करो लाख दिखावा लेकिन कभी भी कर्ज में इज्जत नहीं मिलती। और चाहे किसी भी मुल्क से हथियार खरीदो लेकिन किसी बाजार में हिम्मत नहीं मिलती। और अनर्गल प्रलाप करके क्या बताना चाहते हो, अहम के मारे हुए खुद को मिटाना चाहते हो। कब भला भारत डरा है समर से संघर्ष से, ना समझ हो फूंक कर सूरज बुझाना चाहते हो। और लाख पर्दों से करो तुम वार हम पर, हम तुम्हारे रूप को पहचानते हैं, आग हैं हम मत करो खिलवाड़ हमसे, हम जलाने का हुनर भी जानते हैं। और इसलिए कहना चाहता हूं हम गांधी के देश के लोग हैं, बुद्ध के देश के लोग हैं, हम शांति प्रिय लोग हैं, अमन के पुजारी हैं हम। हम कहते हैं कि हम नहीं यह चाहते हो जंग, लेकिन जंग अगर थोपी गई तो हम सदा तैयार हैं उसके लिए।
चाहते हैं अमन का माहौल, हम तो चाहते हैं लोग सारे मुस्कुराएं, चाहते हैं अमल का माहौल, हम तो चाहते हैं खेत सारे लहलहाएं, हर किसी घर में डगर में रोशनी हो, लोग सारे मुस्कुराएं गुनगुनाएं, रास्तों के बीच दीवारें नहीं हो, दोस्ती की गंध से महके फजाएं, उस तरफ भी घर नहीं उजड़े किसी का, इस तरफ हो झूमती गाती हवाएं, महक यादों में गुलाबों की बसी हो, दिलों की गलियां कभी सुनसान न हो, नहीं हो घड़ियां यहां रोती सिसकती, बस्तियां बस्ती रहें वीरान न हो, महफिलों में गीत भी हो नज्म भी हो, सुरों के दामन नहीं छूटे कभी भी, आंसुओं पर मजहबी पहरे नहीं हो, दर्द के रिश्ते नहीं टूटे कभी भी, मसाइल दोनों तरफ हैं एक ही से, उलझनों के सिलसिले दोनों तरफ हैं, एक सी हर शख्स की दुश्वारियां हैं, मुश्किलों के सिलसिले दोनों तरफ हैं, तब भला चिंगारियां क्यों सरहदों पर, जहर फैलाते हुए घुसपैठिए क्यों, बदलते चेहरे लगी उन पर नकाबें, कहर बरसाते हुए बहरूपिए क्यों, जंग कितने हो चुके हैं याद कर लो, और हासिल क्या हुआ सब जानते हैं, आज यह आतंक जो बढ़ने लगा है, जड़ कहां है हम उसे पहचानते हैं, और गर जरूरी हुआ तो फिर जंग होगी, देख लेना खून अब किसका बहेगा, बटेगी फिर से जमी किसकी कहां पर, और झंडा कहां पर किसका रहेगा, फतेह की बातें महज बातें रहेंगी, जश्न के सपने धरे रह जाएंगे, आंधियों के पड़ेंगे ऐसे थपेड़े, रेत के सारे महल ढह जाएंगे, पर्वतों पर खून के छींटे पड़ेंगे, डूब जाएंगी घड़ी में घाटियां, हर तरफ आंधी अंधेरों के पड़ेंगे, हर तरफ होंगी महज बर्बादियां, इसलिए हम चाहते हैं तुम वहां अपनी जगह पर और हम यहां अपनी जगह पर रहें मिलकर, तुम वहां अपनी जमीन और हम यहां अपनी जमीन पर, जलें बनकर प्यार के नन्हे दिए, हम नहीं यह चाहते हो जंग, लेकिन जंग अगर थोपी गई तो हम सदा तैयार हैं उसके लिए। जंग की बात नहीं होनी चाहिए, शांति की बात होनी चाहिए। मुझे याद पड़ती है साहिर लुधियानवी साहब की एक नज्म जो कभी उन्होंने जाकर कराची में सुनाई थी, और उन्होंने कहा था कि खून अपना हो या पराया हो, नस्ल आदम का खून है आखिर, जंग मशरिक में हो या मगरिक में, अमन आलम का खून है आखिर, बम घरों पर गिरे या सरहद पर, रूहे तामीर जख्म पाती है, खेत अपने जले या गैरों के, जीस्त फाकों में तिल मिलाती है, टैंक आगे बढ़े या पीछे हटें, पोख धरती की बांझ होती है, फतह का जश्न हो या हार का सोग, जिंदगी मैयतों में रोती है, जंग तो खुद ही एक मसला है, जंग क्या मसलों का हल देगी, आग और मौत आज बख्शेगी, भूख और एहतियाज कल देगी, इसलिए ऐ शरीफ इंसानों, जंग टलती रहे तो बेहतर है, तुम्हारे और हमारे घर के आंगन में शम्मा जलती रहे तो बेहतर है, और इस शम्मा को जलाने के लिए हम सब यहां बैठे हैं, लेकिन युद्ध तो होते हैं, सैनिकों को लड़ना भी पड़ता है, लड़ने के लिए जाना भी पड़ता है, और जब वहां से एक बार आदेश आ जाता है कि आपकी मातृभूमि, आपकी मादरे वतन आपको बुला रही है, तो सारे सैनिक एक साथ चल पड़ते हैं, और जैसे सारा देश उनके साथ गा उठता है, कर चले हम फिदा जानो तन साथियों, अब तुम्हारे हवाले वतन साथियों। इस गीत के बाद एक और गीत, और उसके बाद हम सब यहाँ से अपने सैनिकों को, अपने मादरे वतन को सलाम करते हुए यहाँ से जाएंगे, और सब एक साथ कहेंगे माँ तुझे सलाम। मैंने अपनी आँखों से देखा है, कारगिल की लड़ाई में मैं उस लड़ाई में रहा हूँ। मैं जब लड़ाई होती है तो हर हिंदू कहता है कि मेरे ईश्वर मुझे फिर से एक ज़िंदगी देना,
जो मैं अपने देश पर निछावर कर सकूं। एक सिख कहता है वाहे गुरु दा खालसा वाहे गुरु दी फतेह और जूझ पड़ता है। एक क्रिश्चियन कहता है फॉर हाउ कैन अ मैन डाई बेटर देन फाइटिंग फियरफुल ऑड्स फॉर द एशेज ऑफ हिज फादर्स एंड द टेंपल्स ऑफ हिज गॉड्स। और एक मुसलमान कहता है न सूरत दे न सीरत दे न इज्जत दे न असमत दे वतन के वास्ते या रब मुझे मरने की हिम्मत दे। और इस जज्बे के साथ सब लड़ते हैं। और एक लड़का जब वो शहीद होता है उसके टेंट से उसकी माँ की चिट्ठी मिलती है। उस चिट्ठी में राजस्थान से उसकी माँ ने लिखा था बेटा या तो जीत कर आना और अगर शहीद होकर आना तो गोली तुम्हारी छाती पर होनी चाहिए। मुझे लगता है अंतिम पलों में अंतिम लम्हों में उसने अपनी माँ से क्या कहा होगा। मुझे लगा थरथराते हुए होठों से उसने कहा कि माँ मुझको है सबक याद जो तुमने मुझे सिखाकर भेजा और विदा मांगता उससे पहले तुमने तिलक लगाकर भेजा। माँ मुझको है सबक याद जो तुमने मुझे सिखाकर भेजा विदा मांगता उससे पहले तुमने तिलक लगाकर भेजा और कहा कि जा बेटा तू विजय प्राप्त कर वापस आना माटी की मर्यादा रखना या फिर माटी में मिल जाना। माँ मुझको है सबक याद जो तुमने मुझे सिखाकर भेजा विदा मांगता उससे पहले तुमने तिलक लगाकर भेजा और कहा कि जा बेटा तू विजय प्राप्त कर वापस आना माटी की मर्यादा रखना या फिर माटी में मिल जाना। तुमने जो बतलाई मुझको उसी राह को अपनाया हूं दुश्मन का पीछा करते मैं कितनी दूर निकल आया हूं राहों में कुछ घाव मिले हैं दर्द मिला है खून बहा है पर मैंने पूरी हिम्मत से छाती पर हर वार सहा है और अधिक आगे जाने की ताकत मुझ में शेष नहीं है। जीवन की अंतिम घड़ियां हैं लेकिन मन में क्लेश नहीं है। माँ तू गर्व करेगी मुझ पर वीरों में मैं नाम पा गया धन्य हो गया जीवन मेरा इस देश के काम आ गया धन्य हो गया जीवन मेरा आज देश के काम आ गया। और ऐसे कोई मोहम्मद हमीद कोई सतपाल सिंह कोई अल्बर्ट एक्का कोई सतबीर जब लड़ते हैं और देश के लिए शहीद होते हैं तो पूरा देश झूम कर उनके साथ मिलकर गाना चाहता है और आप सब भी शामिल होंगे इस गीत में और उसके बाद हम सब यहां से आखिर में विदा होंगे। ये देश है वीर जवानों का अलबेलों का मस्तानों का। हिंदुस्तान जिंदाबाद हिंदुस्तान जिंदाबाद माँ तुझे सलाम माँ तुझे सलाम। और आखिर में आप सबको बहुत बहुत धन्यवाद आप सब यहाँ इतनी देर बैठे रहे इसी तरह साथ मिलकर हर पर्व मनाएं हर त्योहार मनाएं एक साथ मिलकर रहें। ये देश हम सबका है ये धरती हम सबकी है किसी एक की नहीं है सबकी है ये धरती ये मुल्क सबका है ये हैदराबाद सबका है और ये नुमाइश ये भी सबकी है। हिंदुस्तान जिंदाबाद नुमाइश 2020 जिंदाबाद।